ये जो हमारा सरकार भाई साहब है ना, एक नंबर का चूतिया है। ये बोल रहा है कि तुम लोग गर्लफ्रेंड नहीं पटाओ, हम सबको एक एक करके गर्लफ्रेंड पटा करके देंगे। अब बताइए कि इनके पास कितना गर्लफ्रेंड है कि सबको एक एक करके बांटिएगा। आज मैं मोदी जी का फ़ोन करूंगा और मैं उससे पूछूंगा कि आपका जो गर्लफ्रेंड है ना, वही हमको पटा करके दे दीजिए। सब खाली छोड़ी पटाता है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। स्टॉप। आपका कोई गर्लफ्रेंड है? जी नहीं। तो मुझे बना लीजिए क्योंकि मेरा कोई बॉयफ्रेंड नहीं है। ओ माय गॉड, आपका कोई बॉयफ्रेंड नहीं है? अभी साली ये क्या चेक करेगी, कहीं मेरा और हाथ में डाल दे। वही वही बचा करके हाथ डालना। वही वही, अरे यार कहाँ चेक करे, वो बैग में, ये है पिछवाड़ा में हाथ डाले। अंदर आ, अंदर अंदर आओ। पड़ रहा है, अच्छा है मैं अंधा हूँ। आपको मेरा गर्लफ्रेंड बनाने के लिए आपका जो अंदर का चड्डी दिखाना पड़ेगा। क्या चीज़ का पहनते हो? अरे दिखाओ जल्दी, क्योंकि आपका मैं चड्डी देखूंगा उसके बाद ही गर्लफ्रेंड बनूंगा। जल्दी दिखाओ, कहाँ कैसा पहनता चड्डी। अबे साले, माफ करना।